हेलो गाइस, मेरा नाम है आदित्य और आप देख रहे हैं टेक्निकल आदित्य। तो गाइस, आज मैंने एक फ़ोन परचेज़ किया है जो कि 17,000 रुपये के अंदर एक बेस्ट फ़ोन है जो कि रियलमी की साइड से आता है। तो आप उसके बारे में गेस लगा सकते हैं कि मैं कौन से फ़ोन की बात कर रहा हूँ। जी गाइस, मैं रियलमी X2 के बारे में बात कर रहा हूँ। तो गाइस, ये देख सकते हो उसका बॉक्स है। ये मैंने 4 GB 64 GB वेरियंट का परचेज़ किया है और इसकी खास बात यह है कि 64 मेगापिक्सल कैमरे के साथ में आता है और साथ ही साथ गाइस स्नैपड्रैगन 730G प्रोसेसर के साथ में आता है। और इसकी एक खास बात ये भी है कि इसमें 30 वॉट का वो चार्ज आता है जो कि मेरे F11 Pro में नहीं था। वो इसमें 30 वॉट का आता है 4.0 टेक्नोलॉजी के साथ में। तो गाइज़, ये है उसका बॉक्स और मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा और आपको इसके बारे में बताऊंगा कि इसके अंदर पैकेज में क्या क्या आता है। और साथ ही साथ गाइज़, इसका कैमरा टेस्ट भी आपको करके दिखाऊंगा, लाइव चार्जिंग टेस्ट भी आपको करके दिखाऊंगा क्योंकि इसका चार्जिंग बहुत ही फास्ट होती है। क्या आपको इसके बारे में बताऊंगा। ये गाइस, आपको मैं ये बता देता हूँ कि फ़ोन मैंने ऑफलाइन परचेज़ किया, ऑनलाइन मैंने नहीं परचेज़ किया है। तो गाइस, मैं आपको ये बता देता हूँ, लेकिन ये फ़ोन मुझे उसी 16,999 रुपये का पड़ा है जो कि सेम ऑनलाइन प्राइस है। तो गाइस, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। अगर वीडियो गाइस आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाइएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ओके गाइस, चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आप उसका बॉक्स देख सकते हैं। तो गाइस, ये देख सकते हैं उसका बॉक्स है। टॉप में देख सकते हैं रियलमी की ब्रांडिंग दी हुई है। साइड में देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे लिखा है नंबर 1 क्वालिटी स्मार्टफोन ब्रांड। तो गाइस, ये बात रियली सही बात है क्योंकि ये रियलमी फ़ोन काफ़ी अच्छे दाम में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फ़ोन बनाते हैं। तो गाइस, यहाँ पे टॉप पे देख सकते हैं रियलमी X2 लिखा हुआ है। 64 मेगापिक्सल परफॉर्मिंग एक्सपर्ट है। इसमें प्रोसेसर देख सकते हैं गाइस, स्नैपड्रैगन 730G का प्रोसेसर आता है। साथ ही साथ 30 वॉट वो चार्ज के 4.0 के साथ में आता है। तो गाइज, यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन का लुक है, इसमें देख सकते हैं कोड दिया हुआ है डेयर टू लिव। तो गाइज, इस साइड में देख सकते हैं रियलमी X2 दिया हुआ है। इस साइड में भी देख सकते हैं गाइज रियलमी X2 का नेम ही दिया हुआ है। तो गाइज, चलिए आपको बैक में लेके चलते हैं। तो गाइज, बैक में देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोन का मॉडल नंबर दिया हुआ है और गाइज ये देख सकते हैं पियल ग्रीन कलर है जो कि गाइज रियलमी का नया कलर है X2 के लिए, जो कि गाइज सबसे बेस्ट लगता है मुझे। तो गाइज़, अगर आपको ये पसंद आता है तो आप मुझे बताइएगा कि नीचे आपको कलर कौन सा अच्छा लगता है। गाइज़, यहाँ पे देख सकते हैं रियलमी X2 लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, सारी रेटिंग भी दी हुई है यहाँ पे। गाइस, चलिए आपको यहाँ पे इसके बारे में और बता देते हैं। तो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं कैमरा इसमें एक 64 मेगापिक्सल का आता है, एक 8 मेगापिक्सल का, एक 2 मेगापिक्सल का, एक 2 मेगापिक्सल का आता है। फ्रंट कैमरा देख सकते हैं 32 मेगापिक्सल का है। स्क्रीन साइज देख सकते हैं गाइस 6.4 इंच की है और इसकी MRP देख सकते हैं गाइस 17,999 रुपीज़ के। बट ये आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन 16,999 रुपीज़ का मिल जाएगा। तो गाइस, देख सकते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या क्या आता है, ये सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो गाइस, चलिए अब मुझे भी नहीं कंट्रोल हो रहा है आपको दिखाने के लिए, और मुझे भी फ़ोन बहुत ही पसंद था क्योंकि मैं इस फ़ोन का बहुत दिन से वेट कर रहा था कि मैं फ़ोन कब परचेज़ करूँगा। तो गाइस, चलिए मैं इस फ़ोन को ओपन करता हूँ और आपको इसके अंदर दिखाता हूँ। तो गाइस, मैंने आपको पहले बताया मैंने ऑफलाइन से फ़ोन परचेज़ किया है। तो गाइस, मैं इस फ़ोन को चलिए ओपन कर देता हूँ। तो गाइस, टॉप में देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे लिखा हुआ है हे वेलकम टू रियलमी फैमिली। नीचे देख सकते हैं रियलमी की ब्रांडिंग है। चलिए गाइस, इसको भी मैं उठा देता हूँ, न्यू जर्नी। तो ऊपर देख सकते हैं गाइस, चलिए इसको ओपन करते हैं, अंदर दिखा देते हैं अंदर क्या क्या आता है। तो अंदर देख सकते हैं गाइस कुछ डॉक्यूमेंटेशंस है। ये देख सकते हैं गाइस TPU केस है जो कि आपके फ़ोन को प्रोटेक्ट करेगा, जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। तो इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। ये देख सकते हैं गाइस, इसके साथ में इंस्ट्रक्शंस आते हैं। ये क्विक स्टार्ट गाइड है, तो आप इसके अंदर पढ़ सकते हैं कि आपको फ़ोन कैसे स्टार्ट करना है, जो कि नॉर्मली यूजुअली कोई नहीं पढ़ता है। तो गाइस, ये देख सकते हैं टॉप में हम लोग का फ़ोन रखा हुआ है। चलिए मैं इस फ़ोन को बाहर निकाल देता हूँ और आपको इसके अंदर बाद में बताऊँगा। बाद में मैं फ़ोन को इसको साइड में रख देता हूँ, इसके अंदर आपको लेके चलता हूँ क्योंकि इसके अंदर ही तो मेन चीज़ है गाइस जी। ये देख सकते हैं गाइस, ये 30 वॉट का वूक चार्जर है जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे रियलमी की ब्रांडिंग दी हुई है। इसके अंदर आप देख सकते हैं येलो कलर में आता है जो कि मेरे F11 Pro में वाइट में ही आता था। यहाँ पे उसमें कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। तो ये देख सकते हैं गाइस, ये रियलमी का चार्जर है जो कि आपके फ़ोन को आधे घंटे में लगभग 75% से ऊपर चार्ज कर देगा। तो इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ। आपको डाटा केबल के बारे में भी बताता हूँ। तो गाइस, ये देख सकते हैं इसका डाटा केबल जो है वो टाइप सी के साथ में आता है। तो ये देख सकते हैं गाइस, ये इसका टाइप सी केबल है। ये देख सकते हैं जो भी अंदर से येलो कलर में आता है और इसका जो मेन पॉइंट है वो भी येलो कलर में ही आता है। इसके नीचे गाइस देख सकते हैं यहाँ पे ये सिम इजेक्टर पिन रखी हुई है। तो गाइस, चलिए मैं इसको भी अंदर ही रख देता हूँ इसके अंदर, और सब चीज़ को साइड में रख के आपको मेन फ़ोन पे लेके चलते हैं। तो गाइस, ये देख सकते हैं मेन फ़ोन है। सामने देख सकते हैं इस पर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आता है। तो बैक में आपको कुछ भी नहीं दिखाई देगा।
तो चलिए मैं इसको ओपन कर देता हूँ, फिर आपको मेन फ़ोन दिखाता हूँ, जो कि पीएल ग्रीन कलर का है, जिस कलर के लिए मैं भी बहुत ही एक्साइटेड था, क्योंकि मुझे कलर बहुत ही पसंद है। जब मैंने इसको देखा था, क्योंकि मेरे फ्रेंड ने परचेज़ किया था, तो मुझे फ़ोन बहुत ही पसंद आया था। तो गाइज़ ये देख सकते हैं गाइज़, वाओ, ग्रीन कलर में फ़ोन आता है, जो कि पूरा ग्लास का बैक है, साथ में गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन आती है। तो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हैं 4 कैमरे दिए हुए हैं, जो कि आप देख सकते हैं। पहला कैमरा 60 मेगापिक्सल का है, दूसरा 8 मेगापिक्सल का है, बाकी जो दोनों हैं वो 2 मेगापिक्सल के हैं। इधर फ्लैश लाइट आती है, और नीचे देख सकते हैं गाइज़ रियलमी की ब्रांडिंग दी हुई है। तो गाइज़ ये है फ़ोन, और सामने की साइड में देख सकते हैं गाइज़, ये 6.4 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले है। तो ये है गाइज़ डिस्प्ले, और इसी के अंदर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी छुपा हुआ है। तो राइट साइड में देख सकते हैं गाइज़, ये पावर अनलॉक बटन है, और लेफ्ट साइड में देख सकते हैं गाइज ये वॉल्यूम रॉकर्स हैं, और बॉटम साइड में देख सकते हैं गाइज ये इसका स्पीकर है, और ये इसका चार्जिंग पॉइंट है। साथ में देख सकते हैं हम लोग का प्यारा दुलारा 3.5 mm जैक, और ये माइक्रोफोन है। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं ये कार्ड वाली ट्रे है, ऊपर की साइड में सेकेंडरी माइक्रोफोन आता है। तो गाइज चलिए इसकी सिम ट्रे में फिर लुक डालते हैं कि इसके साथ में हाइब्रिड आती है कि सब पूरी इसके साथ में आती है। तो गाइज चलिए इसकी पिन को भी बाहर निकालते हैं, फिर आपको इसकी सिम ट्रे के अंदर लुक दिखाते हैं कि इसकी सिम ट्रे जो है वो हाइब्रिड आती है कि एसडी कार्ड के स्लॉट के साथ में। वाओ गाइस, ये बहुत ही अच्छी बात है कि इसमें एसडी कार्ड के लिए अलग से स्लॉट दिया हुआ है। तो गाइस ये देख सकते हैं आप क्लियरली, एसडी कार्ड के लिए अलग स्लॉट दिया हुआ है। तो गाइस चलिए मैं इस ट्रे को अंदर डालता हूँ, और जल्दी से फ़ोन को बूट करते हैं, और आपको इस फ़ोन का लुक दिखाते हैं। तो गाइस जब तक के लिए बूट होता है वेट करते हैं। कलर गाइस इसका बहुत ही प्यारा है, देख सकते हैं गाइस ये फिंगरप्रिंट मैग्नेट है, तो देख सकते हैं फिंगरप्रिंट इस पे आ रहे हैं। तो गाइस चलिए इसका कवर लगा देते हैं, जो कि इस कवर मोबाइल को सेफ रखेगा। तो गाइस ये कलर थोड़ा सा ब्लैक में आता है कवर इसका, तो देख सकते हैं लेकिन उसके बावजूद भी कलर फ़ोन का अच्छे से दिख रहा है। तो गाइस चलिए फ़ोन को बूट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। इसको स्किप कर देते हैं, वाईफाई असिस्टेंट को भी स्किप कर देते हैं सर। चलिए सब कुछ फिंगरप्रिंट्स लगाते हैं हम लोग। चलिए मैं अभी तब तक लिए नॉर्मल ऐसे पासवर्ड डाल रहा हूँ, आपको सिर्फ दिखाने के लिए। मैं इसको स्किप कर रहा हूँ फेस आईडी नहीं लगाना। चलिए मैं सबसे मेन बात इसका इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर। तो चलिए गाइस इसको सेटअप करते हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं ये आपका फिंगरप्रिंट इसमें सेटअप हो रहा है। आपको बहुत बार लगाना होगा फिंगर इसको करने के लिए। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यू मांग कर रहा है, तो इसको भी कंटिन्यू कर देते हैं। तो गाइस ये फाइनली आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट हम लोग का सेटअप हो चुका है। तो मैं इसको न्यू फ़ोन की तरह यूज़ करने वाला हूँ, तो इस ऐप भी स्किप कर देता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं इसमें ColorOS 6 आता है। तो चलिए इसको एक्सपीरियंस करते हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं फ़ोन में नोटिफिकेशन भी कुछ आई है। तो गाइस ये देख सकते हैं फ़ोन का लुक इस तरीके से आता है कुछ। चलिए इसके ऊपर देख सकते हैं गाइस। तो चलिए गाइस अब इसके फिंगरप्रिंट को हम लोग ज़रा टेस्ट करते हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं, वाओ वेरी फास्ट फिंगरप्रिंट। ये देख सकते हैं गाइस बहुत ही फास्ट अनलॉक होता है फ़ोन। तो अभी देख सकते हैं मैं बस ऐसे फ़ोन रखती हूँ, उंगली रखता हूँ, बस ये खुल जाता है फ़ोन। देख सकते हैं गाइस कितना फास्ट वर्क करता है, देख सकते हैं गाइस बहुत ही फास्ट है। तो गाइस चलिए अब कैमरे पे हम लोग फोकस डालते हैं, जो कि इसके मेन हाईलाइट है। तो गाइस ये देख सकते हैं कैमरे की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। तो गाइस चलिए मैं आपको इसका फोकस करके दिखाता हूँ। तो गाइस ये देख सकते हैं कैमरे की क्वालिटी कितनी अच्छी। तो गाइस सबसे इसमें खास बात देखते हैं इसमें कितनी कितनी दूर तक इसमें जूम हो सकता है। तो गाइस ये देख सकते हैं ये इसका 2x है, ये इसका गाइस 5x है, जो कि गाइस देख सकते हैं आप कितनी अच्छी क्वालिटी आ रही है 5x जूम में भी। ज़रा सी भी इमेज फट नहीं रही है, वो कुछ भी नहीं हो रहा है, कितनी बढ़िया क्वालिटी है। और इसके गाइस
फ्रंट कैमरे की भी क्वालिटी आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं गाइस इसकी फ्रंट कैमरे की क्वालिटी। तो चलिए गाइस मैं इसको बैक कर देता हूँ। चलिए आपको मैं इसकी सेटिंग में लेके चलता हूँ, आपको इसके बारे में बताता हूँ। तो अबाउट फ़ोन में चलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं अंदर। देख सकते हैं गाइस रियलमी का मॉडल X2 दिया हुआ है, ये मॉडल नंबर है इसका। एक एंड्रॉयड वर्जन 9 पे रन कर रहा है गाइस। मैंने 4 GB रैम वाला परचेज़ किया था और इसमें देख सकते हैं गाइस 64 GB की मेमोरी आती है इसमें, उसमें से मुझे 50.9 GB अवेलेबल मिली है। तो गाइस ये इसकी स्टोरेज। तो गाइस इसका प्रोसेसर बहुत ही अच्छा है, तो आप गाइस इसको गेमिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। बहुत पबजी इसमें बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा। तो गाइस ये थी अनबॉक्सिंग आज की। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। अगर आपको फ़ोन अच्छा लगता है तो मैं इसकी बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। जो कि गाइस रियलमी की तरफ से 17,000 रुपये के अंदर सबसे बेस्ट फ़ोन है जो कि आप परचेज़ कर सकते हैं। कोई भी फ़ोन ऐसे फीचर्स और किसी के साथ में नहीं आता गाइस। फिंगरप्रिंट मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, ये देख सकते हैं गाइस। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया था, चलिए हम इसकी चार्जिंग टेस्ट भी करते हैं, क्योंकि ये वो चार्जिंग 4.0 टेक्नोलॉजी के साथ में आता है। तो गाइस चलिए इस चार्जर को टेस्ट करते हैं और आपको लाइव दिखाते हैं कि कितनी फास्ट फ़ोन चार्ज होता है। तो चलिए हम लोग बोर्ड की तरफ चलते हैं और आपको चार्जिंग स्पीड दिखाते हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं मेरे पुराने ओप्पो F11 Pro का चार्जर है, जो कि बिल्कुल सेम ही दिखता है, लेकिन ये इसकी तरह फास्ट नहीं है। तो गाइस मैंने चार्जर को लगा दिया है, तो चलिए अब इसको फ़ोन के अंदर लगाते हैं, फिर आपको लाइव दिखाते हैं कि इस फ़ोन की चार्जिंग स्पीड कैसी है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो गाइस ये यहाँ पे देख सकते हैं मैंने उसको चार्जिंग पे लगा दिया है। तो गाइस चार्ज हो रहा है इसी के चार्जर के साथ में, ये देख सकते हैं गाइस, देख सकते हैं गाइस कितनी फास्ट में चार्ज हो रहा है। देख सकते हैं गाइस लाइव आप देख सकते हैं कि कितनी फास्ट ये फ़ोन चार्ज हो रहा है इस चार्जर के साथ में। देख सकते हैं गाइस कितनी फास्ट वर्क कर रहा है चार्जर है। देख सकते हैं गाइस 1 मिनट के अंदर भी देख सकते हैं गाइस आपकी 1 से 2% बैटरी आपकी चार्ज हो रही है। तो गाइस ये बहुत ही अच्छी इसकी टेक्नोलॉजी है जो कि इस चार्जर में यूज़ की गई है, जो मुझे बहुत ही। तो गाइज़ आपको इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग कैसे लगी और साथ ही साथ इसकी चार्जिंग की स्पीड आपको कैसे लगी। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि गाइज़ मेरे 8,000 के ऊपर सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो गाइज़ आप लोग ऐसे ही प्यार बनाए रखें ताकि हम लोग 10,000 सब्सक्राइबर जल्दी कंप्लीट कर पाएँ। तो गाइज़ ये था मेरा फ़ोन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो गाइज़ मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।